अरे ये चंपा कहीं जाने भी नहीं देती। अरे चमन आजा पार्टी करते हैं। मेरा देसी जुगाड़ तो आज काम आ गया। अरे साले चमन रुक तू, मुझसे बचकर कहाँ भागेगा। रुक, मुझे भी देसी जुगाड़ बनाना आता है। अरे वो तीनों वहाँ भाग रहे हैं। अच्छा तो तीनों लोग यहाँ पार्टी कर रहे हैं। चमन आज तो तेरी खैर नहीं। अरे कल्लू करेन लेकर जल्दी आ जा। चमन आज तेरा पार्टी का बहुत सारा उतार दूंगी। अरे जाने मन तुम कहाँ जा रही हो। तो ये खा चमन, और आप लोग लाइक एंड सब्सक्राइब भी कर दो।